एक मशहूर महान विद्वान वक्ता समारोह में कहा, मैंने अपनी जिंदगी के सबसे अच्छे साल उस औरत की बाहों में गुजारे जो मेरी पत्नी नहीं थी। सब एकदम से चुप हो गए। तब बात आगे बढ़ाते हुए कहा, वो औरत मेरी माँ थी। सबने खूब तालियां बजाई। वहां मौजूद हमारे एक भाई ने यही कथन अपने घर में 4 पैग लगाने के बाद आजमाना चाहा। किचन में काम कर रही पत्नी के पास जाकर बोला, मैंने अपनी जिंदगी के सबसे अच्छे बरस उस औरत के बाहों में गुजारे जो मेरी पत्नी नहीं थी। पर इसके बाद की लाइनें बेचारा नशे की वजह से भूल गया और बदबूदाया। मुझे याद नहीं आ रही वो औरत कौन थी। बाद में उसे जब होश आया तो वो अस्पताल में था। बेलन से हाथ पैर थोबड़ा पसली टूट चुकी थी। बाल नीचे हुए थे। उबलते हुए पानी के फेंके जाने से बुरी तरह झुलस गया था बेचारा। लड़का अपनी गर्लफ्रेंड से कहता है, प्रिय क्या तुम नहाती नहीं हो क्या? लड़की गुस्से में, जबान संभाल कर बात करो, मैं रोज नहाती हूँ। लड़का, पर मैंने तो कभी देखा नहीं। प्यारे दोस्तों, मुझे उम्मीद है ये चुटकुले आपको जरूर पसंद आए हैं। कृपया आप लाइक जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।